वेलकम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे और बहुत ईमान की अच्छी हालतों में होंगे। तो ये भी उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो आज की अच्छी लग रही होगी, आपको मेरी रिंगटोन भी अच्छी लगी होगी। और जो लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मेरी वीडियो को लाइक भी कर दें। और जो लोग मेरे चैनल पे पहले से हैं उनसे रिक्वेस्ट करती हूँ प्लीज़ मेरी वीडियो को पूरा देखा करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी किया करें जिन्होंने नहीं किए हुए, और मेरी वीडियो को लाइक भी किया करें। उम्मीद है कि आपको ये नज़ारा बहुत अच्छा लग रहा होगा, बहुत पुरकशिश लग रहा होगा। और इस उम्मीद के साथ आज की ये वीडियो आपके सामने है कि आप मेरी वीडियो को ज़रूर सराहेंगे और पसंद करेंगे। उसका इजहार आप अपने कीमती राय जो है वो मेरे कमेंट बॉक्स में आके कर सकते हैं। आपके सामने खूबसूरत से फूल हैं। फूल तो हर इंसान को बहुत पसंद होते हैं और सब्ज़ और शादाब चीज़, सब्ज़ा वैसे भी हर इंसान के लिए बहुत अच्छा होता है और हर इंसान उसको ज़रूर पसंद करता है। तो बताइएगा आपको ये फूल कैसे लगे हैं। और अभी ठंडी ठंडी सी हवाएं चल रही हैं, बहुत प्यारा मौसम हो रहा है। ऐसा फ़ील ही नहीं हो रहा कि गर्मियों का मौसम है। बहुत ठंडी हवाएं हैं जो आपको दिख भी रही होंगी क्योंकि फूल हरकत कर रहे हैं और लोग भी अपनी अपनी मंजिल की तरफ रवा दवा हैं। कुछ लोग पैदल चल रहे हैं, कुछ लोग गाड़ियों पे चल रहे हैं। बस इंसान हर वक्त एक तलाश में रहता है और इंसान की तलाश कभी भी ख़त्म नहीं होती मगर इंसान खुद ख़त्म हो जाता है। अल्लाह ताला से दुआ है हम सब का ख़ात्मा ईमान पर हो और अल्लाह ताला से दुआ है हम सब को एक दूसरे की मदद करने की, एक दूसरे के साथ अच्छा सलूक करने की तौफीक अता फरमाए। आपके सामने एक सैलून का नज़ारा है, आपको ये तस्वीरें नज़र आ रही होंगी। ये एक ब्यूटी सैलून है और ये देखें आपको रंग बिरंगी शक्लें नज़र आ रही होंगी न्यू स्टाइल में। यहाँ पर हेयर स्टाइल और आई मेकअप जो होता है, आंखों का मेकअप, उस पे फोकस किया गया है जो आपको नज़र भी आ रहा होगा। यहाँ पे हेयर स्टाइल देखें, डिफरेंट हेयर स्टाइल बनाए गए हैं जो आपको इन तस्वीरों में नज़र आ रहे हैं। इससे आगे चल के आपको एक ज़बरदस्त शॉप नज़र आने वाली है जो आ रही है, वो सामने देखें। एक शीशा शॉप है, शीशे की शॉप है जी। इसमें मुख्तलिफ़ फ्लेवर्स के आपको शीशा मिलता है। जैसे कि पहले ज़माने में लोग हुक्का पीते थे, आप इसको भी वही कह सकते हैं, लेकिन आज का ज़माना कुछ थोड़ा सा जदीद हो चुका है क्योंकि यहाँ पे अब वो लकड़ी के हुक्कों की जगह कांच की चीज़ें आ गई हैं जनाब। ये ग्लास के बने हुए आपको सामने नज़र आ रहे होंगे जो देखने में भी प्यारे लग रहे हैं। और इस शॉप में आपको हर किस्म का फ्लेवर मिलता है और यहाँ पे लोगों का बहुत रश लगा रहता है क्योंकि लोग इसको एंजॉय करते हैं। तो उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो आज की अच्छी लग रही होगी। इसी उम्मीद के साथ मैं रोज़ाना आपके सामने हाज़िर होती हूँ कि आप मेरी वीडियोस को लाइक करते हैं और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको भी कामयाब करे, हम सबको कामयाब करे। अल्लाह ताला हम सब की मुश्किलात को आसान करे। और प्लीज़ एक बार फिर से रिक्वेस्ट करती हूँ जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं और जो लोग मुझे पहली बार सुन रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और अगर वीडियो पसंद आ जाए तो मेरी वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, जो अक्सर दोस्त भूल जाते हैं। मुझे समझ नहीं आती कि एक लाइक करने से क्या फ़र्क पड़ जाता है, क्यों हम लोग एक दूसरे की वीडियोस को नहीं लाइक करते। लेकिन अब उम्मीद है कि ज़रूर सभी लोग सभी की वीडियोस को ज़रूर लाइक करेंगे और इंशाल्लाह बहुत जल्द एक नई उम्मीद के साथ, एक नए जज्बे के साथ आपके सामने फिर से हाज़िर होंगी नेक्स्ट वीडियो तक। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, खुश रहें और खुश रखें। फिर मिलेंगे बहुत जल्द, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।